सर, मैं डॉक्टर वी के चक्रवर्ती। आज मैं एक बहुत ही सरल तथा आसान नुस्खा बताने वाला हूं, क्योंकि आजकल मौसम है सर्दी का। इस मौसम में अक्सर क्या होता है, सर्दी, खांसी, नज़ला, जुकाम, बुखार अक्सर हो जाया करता है। छोटे बच्चों को, बड़ों को, लेडीज़ को, जेंट्स को, सबको हो जाता है। कई बार क्या होता है, हम डॉक्टर से अंग्रेजी दवाइयाँ लेते हैं। अंग्रेजी दवाइयाँ लेने से क्या होता है, हमारे जो छाती का जो बलगम होता है वो बिल्कुल खुशक हो जाता है, यानी सूख जाता है। उससे क्या होता है, सूखी खांसी बन जाती है, यानी बलगम जो है ना हमारे छाती में जकड़ जाता है। जब तक खांसते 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 कई बार क्या होता है, बच्चे या बड़े उल्टी सा मन करता है, जी खराब हो जाता है, गले में ऐसे खिच खिच की आवाज़ आती है, खिच खिच सा लगता है, चिपका हुआ सा बलगम। काफ़ी परेशान हो जाता है, मिनट मिनट में खांसियाँ उठती रहती है, बहुत परेशान हो जाते हैं। आप इस सूखी हुई बलगम को आराम से निकालने के लिए एक बहुत ही सरल नुस्खा बताऊंगा, बहुत ही आसान नुस्खा बताऊंगा। अलसी, आप लोग जानते होंगे अलसी, इसे गांव की भाषा में तीसी भी कहते हैं। आप कहेंगे अलसी कहाँ मिलेगा? अलसी आपको पंसारी की दुकान में, जहाँ जड़ी बूटियाँ बिकती है, वह बड़े आराम से मिल जाता है। उसमें से आप 150 ग्राम जो भी आपका दिल करे वो लेके आप घर में रख ले। उसमें से सिर्फ क्या करें, 25 ग्राम की मात्रा में ले। आप 25 ग्राम तौल के देख लेंगे। 25 ग्राम की मात्रा में ले, उसे हल्का कूट ले। कूट के क्या करें, 1.5 गिलास पानी में उसे गर्म करें। गर्म करते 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 जब आधा रह जाए, उसे उतार के छान के रख लें। उसमें से क्या करें, एक एक चम्मच की मात्रा में ले। एक एक चम्मच की मात्रा में हर घंटा, यानी एक एक घंटा बाद एक एक चम्मच की मात्रा में पिला दें मरीज को। इससे क्या होगा, ये जो छाती में जकड़ा हुआ जो बलगम है, सूखा जब बलगम सूख गया, वो बहुत ही आसानी से ढीला होके वो निकलने लगता है। तथा खांसी जो बार बार सूखी खांसी उठती रहती है मिनट मिनट पे, सेकंड सेकंड पे, उसकी शिकायतें दूर हो जाएगी। बहुत ही आसान तथा बहुत ही सरल नुस्खा मैंने आप लोगों को बता दिए। आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप अगर पहले से सब्सक्राइब कर रखें तो लाइक तथा शेयर करना ना भूलें। ऐसे ही सरल तथा आसान घरेलू नुस्खे से फिर मैं आपको नुस्खा लेकर मैं किसी नए वीडियो के साथ मिलूंगा। फिर मिलेंगे अगले नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।